चेस्ट इन्फेक्शन की वजह से नज़ला ज़ुकाम अक्सर ज़्यादातर रिस्पिरेटरी इन्फेक्शन जिन लोगों को हो जाता है, या जिन लोगों को निमोनिया हो जाता है, या अक्सर ज़्यादातर मौसम सरमा की वजह से जिनकी छाती जकड़ी जाती है, या उनको नज़ला ज़ुकाम ज़्यादा लग जाता है, या ऐसा महसूस होता है जैसे बलगम ज़्यादा बढ़ रही है, तो ऐसा नुस्खा बताने जा रहा हूँ। चंद दिनों का इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह इन तमाम इन्फेक्शन से आप लोगों की जान छूट जाएगी। बता रहा हूँ नेचुरल होम रेमेडी जिनका कुदरती मेडिसिन बताने जा रहा हूँ आप लोगों को। सर्दी के मौसम में ज़्यादातर चेस्ट इन्फेक्शन की वजह से नज़ला ज़ुकाम अक्सर ज़्यादातर रिस्पिरेटरी इन्फेक्शन जिन लोगों को हो जाता है, या जिन लोगों को निमोनिया हो जाता है, या अक्सर ज़्यादातर मौसम सरमा की वजह से जिनकी छाती जकड़ी जाती है, या उनको नज़ला ज़ुकाम ज़्यादा लग जाता है, या ऐसा महसूस होता है जैसे बलगम ज़्यादा बढ़ रही है, तो ऐसा नुस्खा बताने जा रहा हूँ। चंद दिनों का इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह इन तमाम इन्फेक्शन से आप लोगों की जान छूट जाएगी। लो जी, अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हुए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, प्यार कमेंट्स आप लोगों ने लाजमी करना है। लो चलते हैं जनाब ये इन खांसी इन्फेक्शन के बारे में। खांसी जनाब दो किस्म की होती है, उसके लिए हम मुख्तलिफ किस्म की मेडिसिन भी इस्तेमाल करते हैं, एलोपैथिक होम्योपैथिक मुख्तलिफ किस्म का जनाब मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं। एक होती है खुश्क खांसी, एक होती है बलगम वाली खांसी, एक में मेडिसिन होती है एक्सपेक्टोरेंट, बल्कि बलगम को पतला करके उसको बाहर निकालने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो उसको हम टैबलेट की सूरत में इस्तेमाल करते हैं, इन्हेलर के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, सिरप के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, और इंजेक्शन के तौर पर हम ज़्यादातर एंटीबायोटिक के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, ताकि हमें जो इसका जो है इन्फेक्शन हो रहा है, सिक्रेशन हो रही है हमें जो, उससे हमें निजात मिल सके। जो मुख्तलिफ गोली के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, इंजेक्शन के तौर पर, सिरप के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं। असर ज़्यादातर सर्दी की वजह से इंसान को रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन भी हो जाता है, ब्रोंकाइटिस इन्फेक्शन भी होता है, निमोनिया भी होता जाता है, अस्थमा भी इंसान को हो जाता है। सर्दियों के मौसम में इंसान को नज़ला ज़ुकाम वगैरह ज़्यादा लग जाता है। जो नुस्खा आप लोगों को बताने जा रहे हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं, कोई रिएक्शन नहीं है, कोई इसका नुकसान नहीं है। ये आप लोगों को बहुत ही फ़ायदा देगा, क्योंकि सर्दियों के मौसम में इसका इस्तेमाल करने से आप लोगों को जितने भी चेस्ट इन्फेक्शन है, फ्लू है, नज़ला है, ज़ुकाम है, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है, अस्थमा है, नज़ला, ज़ुकाम, मुख्तलिफ किस्म का आप लोगों को जनाब इन्फेक्शन हो जाता है। सर्दी के मौसम में छाती जनाब जकड़ी जाती है, जैसे महसूस होता है कि हम छाती में बलगम ज़्यादातर जमा हो रही है, तो उसके लिए हम मुख्तलिफ मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं। आज जो होम रेमेडी बताने जा रहा हूँ, नेचुरल रेमेडी बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले आप लेना जनाब प्याज। प्याज का आपने जूस निकाल लेना, रस निकाल लेना। उसके बाद आप लेना शहद, हनी। तीसरे नंबर पे आप लेना लेमन। 1 गिलास आपने नीम गर्म पानी का ले लेना है। उसके अंदर आपने 2 चम्मच आपने इसमें मिक्स करके रस के 2 चम्मच, उसके बाद शहद 2 चम्मच, और 1 चम्मच जनाब ने आपने लीमू लेना है, जनाब लेमन का लेना है। इसको अच्छी तरह मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद, क्योंकि जो प्याज होता है ना, इसमें सल्फर मौजूद है, ये बलगम को तोड़ने के लिए, बलगम को पतला करके बाहर निकालने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है, इसको इस्तेमाल करने के लिए। आप ओनियम को इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आप जो बलगम है इसको तोड़ने में, जिनको बलगम वाली खांसी होती है, ये ओनियम का जनाब रस इस्तेमाल करें, प्याज का रस इस्तेमाल करें। ये म्यूकस को दबाता है और जनाब ये बलगम को पतला करके बाहर निकालता है। जो शहद है, ये भी एंटीबायोटिक के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, ये हर किस्म के इन्फेक्शन को ख़त्म करता है। तीसरे नंबर पर जो लेमन है, ये लेमन में क्योंकि विटामिन सी की काफ़ी मिकदार पाई जाती है, क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी पाया जाता है। ये भी बलगम को तोड़ने और म्यूकस को दबाने के लिए बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। इसको चंद दिनों के इस्तेमाल करना है आपको, इंशाल्लाह चंद दिनों के इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपको जितने भी सर्दी के मौसम में आप लोगों को इन्फेक्शन हो रहे हैं, इससे आप लोगों को निजात मिल